This is Meher Studio. तारा प्यार में पतली सी पागल रे बैठो छोर पागल रे बैठो छो गणा दना में आज तो सूझ पर सैठो छो तारा प्यार में पतली से पागल रे बैठो छो पागल रे बैठो छो पहलो पहलो प्यार बावली पहली मुलाकात भाई थारी मारी दोस्ती ने तो इस्लाम तेरा के तारा प्यार में पतड़े से पागल रे बैठो तो पागल रे बैठो तो गणा में आज तो सूझ पर सेठो तो तारा प्यार में पतड़े से पागल रे बैठो तो पागल रे बैठो तो सुनना यूट्यूब पर देखने के लिए सर्च करें मीणा गीत पछवारा। मत फेंकने बाटो छोरी कीच गई माया भाई नुगरी गिर बायली दई बेच गई माया दई बेच गई माया अच्छा अच्छा मत फेंकने बाटो छोरी कीच गई माया नुगरी गिर बायली दई बेच गई माया दई बेच गई माया कद मिल बाने आवे गो तू उबी रे जाके जी भाई दो खो दे बाले बायली छति गच पकार राखे जी छति गच पकार राखे जी दिल बाने कद आवे गो तू मैं भी जाके जी दो खो दे बाले गज प्रकार राखे छे गज प्रकार राखे छे यह सुपर हिट और बेहतरीन प्रोग्राम गोपी कैसेट कंपनी रामगढ़ पछवारा की ओर से पेश किया जा रहा है। इस सुपर हिट और बेहतरीन एल्बम के गायक कलाकार भाई गोपी मेहर रामगढ़ पछवारा, जिनके मोबाइल नंबर है 99 38 65 25। थारी फोटो दिखे मुने मारी आँखन में भाई दिल को चीर देख दीवाना तारी तस्वीर दिल में तारी तस्वीर दिल में थारे
थारी तस्वीर दिल में, थारी तस्वीर दिल में। कमीसो पाप बावड़ी मन माया गो, अरे सॉरी मारो साथ छोट मत जाजो न थार बिन कोरियो जागो, थार बिन कोरियो जागो। अच्छा अच्छा काई कमीसो पाप बावड़ी मन माया गो, छोरी साथ छोट मत जाजो, थार बिन कोरियो जागो, थार बिन कोरियो जागो। और इसमें विशेष सहयोग दिया है दयाराम मीणा रामगढ़ पछवारा, जिनके मोबाइल नंबर है 7742088161। मीठालाल लाखनपुर, दैनिक नवज्योति अखबार लालसोट। और इसके पत्रकार है कमलेश जी त्रिवेदी, सुन तो जिनके मोबाइल नंबर है 9414463032। यूट्यूब पर देखने के लिए सर्च करें मीणा गीत पछवारा। बोल तो को चोरी पेड़ मारी कटे जाची राता, भाई मैं काई सोवे चौकी रोवे चौकर चत से वीर सोबालता, तारे कर तो तस्वीर सुबाता। बोल तो को चोरी पेड़ मारी कटे जाची राता रे, मैं काई सोवे सोवे तो रोवे तो कर तो तस्वीर सुबाता, कर तो तस्वीर सुबाता। जिंदगी की करी तलाशी जीवन के माया, भाई सब कुछ लुट गई और बायला प्यार प्रेम के माया, प्यार प्रेम के माया। जिंदगी की करी तलाशी जीवन के माया, सब कुछ लुट गई और बायला प्यार प्रेम के माया, प्यार प्रेम के माया। बोल बजरंग बली गुरु महाराज की जय। यूट्यूब पर देखने के लिए सर्च करें मीणा गीत पछवारा। ओके।